होगी और इस तरह से देखो कर रहा। ऐसे में जब पूरे प्रेसिडेंशियल पोज भी देता है चुनाव के तौर पर इसको तब्दील किया जाएगा 2024 में, तो आपको नहीं लगता कि इधर जब कोई चेहरा नहीं होगा तो विपक्ष को नुकसान होगा? कोई तो चेहरा हो, राहुल गांधी ना हो तो ममता बनर्जी हो।